गुजरातियों के पास बिजनेस आइडिया कहीं से भी आ सकता है। एक सूरत के आदमी ने घर पे बैठकर जोर से फाट किया। उसके घर वालों ने उसे कहा कि भाई अगर तू किसी कंपटीशन में पार्टिसिपेट लेना तो तुझे कोई नहीं हरा सकता। गुजराती ठहरा बंदा, वहीं से उससे बिजनेस आइडिया मिल गया और उसने एक कंपटीशन करवाया है फाट का, पाद का भाई। और वहां पर उस टूर्नामेंट में इनामी राशि भी है। टूर्नामेंट की टाइप कुछ इस तरीके से है कि 3 बड़े महान व्यक्तियों को पुरस्कृत किया जाएगा। पहला जो सबसे लंबा फाट करेगा, दूसरा जिसका फाट सबसे ज्यादा बदबूदार होगा, और तीसरी कैटेगरी है कि जिसका फाट सबसे ज्यादा सुरीला होगा। मेरे समझ में नहीं आया कि बंदा डिसाइड कैसे करेगा। यहाँ पे कुछ प्रॉब्लम्स है। कैसे कोई उसी टाइम पे इतना लंबा फाट कर सकता है, समझ के बाहर की बात। मुझे टेंशन कंपटीशन करवाने वाले से नहीं है, मुझे टेंशन बेचारी उस जज की है जो इतने लोगों का बर्दाश्त कैसे करेगा यार। मुझे लगता है कि जितनी राशि कंपटीशन में दी जाने वाली है उससे कहीं ज्यादा उस बेचारे जज को देनी चाहिए या फिर उसके हॉस्पिटल का खर्चा उठाना चाहिए। लेकिन एक बात तो तय है, गुजरात में जो लोग भी पार्टिसिपेट करने वाले हैं उन लोगों के आसपास के एरिया में अब मूली की बिक्री बहुत ज्यादा होने वाली है। कुछ तो अलग करना पड़ेगा ना भाई, हम गुजराती जो ठहरे। बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों। आप क्या कहना चाहते हैं ऐसे महान लोगों के लिए, और अगर आप लोगों के पास कोई सजेशन है कि कैसे इस कंपटीशन को जीता जा सकता है, कमेंट करके बताइएगा। साथ में वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना भी। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।